बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलताज़ी फूड और मैं हूं आपके साथ आपका भाई सूफ़ी। आज आपका भाई लेकर आया है आपके लिए चिकन फहीता राइस की रेसिपी। रेस्टोरेंट स्टाइल में आज मैं आपको ये बनाना सिखाऊंगा कि आप घर में किस तरह से ये बना के ट्राई करते हैं, और यकीन करें कि जब आप इसको बना के ट्राई करेंगे तो रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा मज़ेदार आप अपने घर में बना सकते हैं। इंतहाई आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा और इंतहाई आसान लफ्ज़ों में बताऊंगा। बहुत ही कम बजट में ये रेसिपी, ये चावल बन के तैयार होते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपका भाई लाता है आपके लिए रोज़ाना बड़ी ही मज़ेदार किस्म की रेसिपी। तो चलें फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने चिकन लिया है, सीने का मैंने पीस लिया है और बोनलेस लिया है। इसका जो वेट है वो 350 ग्राम है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इसकी कटिंग हमने किस तरीके से करनी है। तो ये देखें, मेरे पास जो यहाँ पे सीने का पीस है, हमने क्या करना है कि इसकी हमने इस तरह से कटिंग कर लेनी है। लंबी लंबे पीस हमने काट लेने हैं इस तरह से। जितना भी सीने का पीस है सबकी कटिंग इसी तरह से हमने करनी है। ये देखें, तो ये देखें चिकन की मैंने इस तरह से कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे हम एक बाउल ले लेंगे। ये जो चिकन के पीस मैंने काट के रखे हैं ये इस बाउल में हम इस तरह से डाल देंगे। 1 टेबलस्पून मेरे पास नमक है और 1 टेबलस्पून मेरे पास लाल मिर्च है, ये इसमें डाल देंगे। 1 टेबलस्पून मैंने काली मिर्च ली है, 1 टेबलस्पून मैंने सफ़ेद मिर्च ली है और 1 टेबलस्पून मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है, ये इसमें डाल देंगे। 2 टेबलस्पून हम इसमें सफ़ेद सिरका डाल देंगे। 2 टेबलस्पून इसमें सोया सॉस डाल देंगे और 2 टेबलस्पून इसमें हम चिली सॉस डाल देंगे। अब इसको हम हाथ की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे और इतनी देर में हम अपने चावल बॉईल कर लेंगे। अब चावलों को बॉईल करना है तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पतीली ले लिया है और ये देखें पतीली में मैंने पानी ले लिया है। पानी जब उबलता है तो फिर हमने इसमें चावल डालने हैं। ऐसे चावल इसमें हमने फ़ौरन से नहीं डाल देने। अब यहाँ पे मेरे पास 3 पाव चावल हैं और चावलों को भिगोए हुए इस वक्त आधा घंटा हो गया है। अब ये जो चावलों का पानी है इसको मैं वेस्ट कर दूंगा। तो ये देखें पानी अच्छी तरह से उबल चुका है। तो अब हम इसमें चावल डाल देंगे। 2 टेबलस्पून मेरे पास नमक है और 1 टेबलस्पून मैंने चाइनीज़ नमक लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे। एक दफ़ा चम्मच फेर के इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने चावलों को 100% तक कुक करना है। हमने इसको 80 या 90% तक कुक नहीं करना, इसको पूरा हमने 100% तक यहाँ पे कुक कर लेना है। तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब हम इसमें ऑयल भी डाल देंगे। चावलों को यहाँ पे मैंने तकरीबन 5 से 6 मिनट तक बॉईल कर लिया है। अब इसको हम छान लेंगे, इसका पानी अलग और चावल अलग कर लेंगे। अब इस चावलों को हम इस तरह से एक परात में बिछा देंगे। परात में बिछाने का मकसद ये है कि चावल जो हैं वो अच्छे तरीके से ठंडे हो जाएं, क्योंकि चावलों को हमने फ्राई करना है। अगर चावल अच्छे से ठंडे नहीं होंगे तो क्या होगा कि फ्राई करने के दौरान चावल हमारे टूट जाएंगे। इसलिए चावलों को यहाँ पे हम अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। इसको हम पंखे के नीचे रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में मैं 2 चम्मच ऑयल ले लूँगा। अब हल्का सा ऑयल का टेम्परेचर चेंज होने देंगे। अब ये जो चिकन मैरिनेट करके रखा था ये इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे चिकन को ऑयल में हमने अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। चिकन को मैंने ऑयल में यहाँ पे तकरीबन 1 मिनट तक फ्राई किया है। अब ये देखें इसमें जो मसाला बचा है तो क्या करेंगे कि पानी का थोड़ा सा हंगाला हम इसमें डाल देंगे। इसमें मैंने तकरीबन आधे कप के करीब पानी डाला है और इसका हंगाला मैं इसमें डाल दूंगा। चम्मच फेर के एक दफ़ा इसको मिक्स कर लेंगे। अब क्या होगा कि इसी पानी में हमारा चिकन गल जाएगा। इसके ऊपर मैं ढक्कन रख दूंगा और आंच इसकी मैं हल्की कर दूंगा। अब इसको हल्की आंच पे इतनी देर तक पकाना है कि चिकन गल जाएगा और आंच हमने हल्की रखनी है। आंच तेज़ नहीं करेंगे, आंच तेज़ करेंगे तो पानी खुश्क हो जाएगा और फिर चिकन गलेगा नहीं।
ये देखें, इसको हल्की आंच पे मैंने तकरीबन 5 से 6 मिनट पका लिया। तो चिकन हमारा गल गया है, पानी इसमें अभी भी है। तो अब आंच हम इसकी तेज़ कर देंगे ताकि ये पानी खुशक हो जाए। ये देखें, थोड़ा सा ही पानी है तो इसको हम खुशक कर लेंगे, ज़्यादा पानी नहीं है इसमें। ये देखें, इसका पानी खुशक हो गया है। तो अब यहाँ पे मेरे पास शिमला मिर्च है, इसको मैंने लंबा लंबा देखें इस तरह से काटा है और इसके जो बीज थे वो मैंने निकाल दिए हैं। तो ये शिमला की मिर्च इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने प्याज काटा है, ये देखें इसी तरह से जिस तरह से मैंने शिमला मिर्च की कटिंग की है, प्याज की भी बिल्कुल उसी तरह से की है। और यहाँ पे मैंने टमाटरों की भी कटिंग बिल्कुल इसी तरह से की है। और टमाटरों के जो बीज हैं ये भी मैंने निकाल दिए हैं, ये भी इसमें डाल देंगे। अब इसको एक साथ हम पका लेंगे। और हमने यहाँ पे करना क्या है कि ये जो हमने सब्जियाँ डाली हैं, वेजिटेबल्स डाली हैं, इसको हमने क्रंची रखना है। इसको हमने एक्स्ट्रा नहीं पकाना, इसको हमने गलाना नहीं है, बस हल्का सा हम इसको पका लेंगे कि ये जो सब्जियां हैं, प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च, इसमें एक क्रंची सा पन रहे, यानी ये हल्की सी खड़ी रहे, इनको हमने गलाना नहीं है। वेजिटेबल्स डालने के बाद मैंने इसको तकरीबन 2 मिनट तक पकाया है। अब ये जो चावल मैंने बॉईल करके रखे थे, ये चावल इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे मेरे पास चिकन पाउडर का एक साशे है, तो ये एक साशे इसमें हम इस तरह से डाल देंगे। अब यहाँ पे हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, लेकिन बहुत एहतियात से मिक्स करना है ताकि चावल हमारे टूटे ना। ये रेसिपी बिल्कुल उसी तरह से बनके तैयार होती है कि जिस तरह से हम रेस्टोरेंट में खाते हैं। ये देखें, इसको मैंने इस तरह अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं ढक्कन रख दूंगा और इसको हल्की आंच पे मैं तकरीबन 3 से 4 मिनट तक बिल्कुल हल्की आंच पे दम दूंगा। तो ये देखें जी, माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त ये चावल बनके तैयार हुए हैं, कैसे खिले खिले दाना दाना ये चावल बने हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह। सर, इसकी जो खुशबू है ना, आपके पूरे घर में महकेगी जब आप इसको बनाएंगे। अब आपको रेस्टोरेंट से जाके खाने की ज़रूरत नहीं है, घर में आप रेस्टोरेंट से ज़्यादा मज़ेदार बना सकते हैं। बाज़ार से आपने जितने की प्लेट एक लेनी है ना, यकीन करें पतीली भर के बनाएंगे और रज रज खाएंगे। तो ये देखें जी, चावलों की फाइनल लुक देखें, देख के ही खाने का दिल करता है, मुंह में पानी आ जाता है, इतने ज़बरदस्त ये बन के तैयार हुए हैं। तो ये चिकन फहीता राइस एक दफ़ा आपने बना लिए तो आप छा जाएंगे और महबूब आ जाएगा आपके कदमों में। तो एक दफ़ा इसको ज़रूर बना के ट्राई करें। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय का भी इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अपने भाई को इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।